तो ये है हीरो होंडा स्प्लेंडर प्लस बाइक और आज मैं इस बाइक का कुछ सर्विस करने जा रहा हूँ। तो ये बाइक अभी स्टार्ट है और इसमें हम दो काम करेंगे। एक तो इंजन का साउंड सही करेंगे और दूसरे नंबर पर गाड़ी का जो वाइट स्मोक है, सफ़ेद धुआं है, वो चीज़ें हम ख़त्म करेंगे। तो गाड़ी स्टार्ट है, इंजन का आप साउंड सुन सकते हैं कि क्या चीज़ का साउंड है। मैं भी आपको बताऊँगा कि क्या क्या हम इसमें काम करने वाले हैं। तो यहाँ देख सकते हैं कि साइलेंसर से सफ़ेद धुआं दिखाई दे रहा होगा आपको, वाइट स्मोक दिखाई दे रहा है। तो यानी कि ये गाड़ी धुआं भी मार रही है और साथ में इंजन में बहुत ज़्यादा साउंड भी है। दोनों काम हमें करना है। तो दोस्तों, ग्राहक से पहले ही बात हो चुकी है कि हम इसमें क्या क्या काम करने वाले हैं और मैं आपको बता दे रहा हूं कि क्या चीज़ हम काम करेंगे। तो काम जो हम करेंगे दोस्तों, सबसे पहले जो वाइट स्मोक दे रही है सिलेंडर से, जो सफ़ेद धुआं दे रहा है इंजन से, जो ऑयल कम हो रहा है, उसके लिए हम क्या करेंगे, इस सिलेंडर ब्लॉक को चेंज करेंगे। इसे हम चेंज करेंगे और इसके अंदर दोस्तों टाइमिंग चेन का पूरा कंप्लीट डालेंगे। ये दो काम करेंगे। साथ में हेड का अगर वाल ख़राब रहेगी तो वाल भी डालेंगे, वरना हम इसे ही रिपेयर गारंटी करके हम लगा देंगे। तो ये चीज़ें तो हमें खोलने के बाद देखना पड़ेगा कि इसका हेड का वाल किस तरह का है, कि क्या कंडीशन में है। टाइमिंग चेन तो हमें साफ पता चल रहा है बाहर से कि टाइमिंग चेन की साउंड बहुत ज़्यादा है इस गाड़ी में। टाइमिंग चेन का पूरा कंप्लीट लगाना है और बाकी कंप्लीट तो खोलने के बाद ही पता चलता है कि टाइमिंग चेन की जो पुश रड होती है, जो टेंशनर होती है, वो सभी चीज़ें तो देखना पड़ेगा कि क्या कंडीशन में है। जैसे ऑयल पंप की स्पॉकेट, जिससे पहले मैंने वीडियो में डाला था, ऑयल पंप की स्पॉकेट भी हमें देखना पड़ेगा। ये सारी चीज़ें खोलने के बाद ही पता चलती है। फिर लेकिन मैंने पहले ही इसके बारे में क्लियर कर लिया है कि ये सारी चीज़ें हमें डालना है। ठीक है, तो यहाँ से देखिए थोड़ा ऑयल भी यहाँ से लीकेज कर रहा है, यहाँ देख सकते हैं। तो इसके अंदर ऑयल रिंग होता है, वो हम चेंज कर सकते हैं। यहाँ पे किक ऑयल से लगेगी, यह चेंज करेंगे तो यहाँ से ऑयल लीक होना बंद हो जाएगी। और ये जो देखते हैं आप लोग कि यहाँ प्लग के पास ये हमेशा गीला रहता है, तो ये सफ़ेद धुआं जो दे रही है, इंजन ऑयल ज़्यादा उठाने की वजह से गाड़ी यहाँ पे ऑयल लीकेज हो रहा है प्लग के माध्यम से। अगर आप खुद से ये सही करना चाहते हैं तो मैं आपको यही बताऊंगा कि इसके लिए आपको कौन कौन सी टूल्स की ज़रूरत पड़ेगी। और आप एक मैकेनिक है या आप सीख रहे हैं तो आप ये इस वीडियो को देखकर भी आप सीख सकते हैं और इस वीडियो को देखकर आप काम कर भी सकते हैं अपने घर में, अपने होम में। इसे मैं नहीं दिखा पाऊँगा क्योंकि खोलने में बहुत ज़्यादा टाइम लग जाती है, इसीलिए मैं आप सभी को नहीं दिखा सकता। खोलना है तो बस आपको सिलेंसर खोलना होगा। पहले हेड सिलेंडर खोलने के लिए सिलेंसर खोलना होगा और ये फिर टूल बॉक्स खोलना होगा। ये जो बॉक्स है ये हमें खोलना पड़ेगा और साथ में इसका हेड का यहाँ पे बोल्ट होता है। ये सभी चीज़ें हमें बहुत सारी चीज़ें इसमें खोलना पड़ता है। तो दोस्तों, इसके लिए 10 नंबर का टी, 8 नंबर का टी, 10 नंबर का पाना और इसमें 12 नंबर की गोटी हैंडल, फिर मैग्नेट खोलने के लिए सभी टूल्स इसकी ज़रूरत पड़ेगी। ठीक है, तक मैंने टाइमिंग चेन खोला भी नहीं है, लेकिन मैंने आगे का कवर खोला है। तो यहाँ से मैं आपको दिखा दूँ कि इसका टाइमिंग चेन कितना ज़्यादा लूज है। देखिए, देखिए कितना ज़्यादा लूज है। जिस तरीके से पीछे का चैन ज़्यादा लूज होता है, उसी तरीके से ये भी लूज है। तो ये बहुत ज़्यादा लूज है, इन्हीं की वजह से बहुत ज़्यादा आवाज़ कर रही है। और यहाँ तक इंजन ऑयल भी सही तरीके से नहीं पहुँच पा रही क्योंकि इंजन ऑयल इसके अंदर कमी है। तो दोस्तों, ये है टाइमिंग चेन का रूलर और देख सकते हैं कि इसका रूलर जो है ये बहुत ज़्यादा घिस चुका है। ये बिल्कुल भी काम का नहीं है। इसके ऊपर इतना ऊंचा घाट होता है बना हुआ, वो पूरा वो चीज़ें घिस चुकी है टाइमिंग चेन के ज़रिए से। और यहाँ पे जो ऑयल पंप का स्पॉकेट है, ये भी बिल्कुल इसका जो टी है बिल्कुल बराबर हो चुकी है। जबकि इसके अंदर भी कुछ इस तरीके से टी बना हुआ, दांत बना हुआ होता है।
और देखिए इतना ज़्यादा घिसने की वजह से ऐसा होता है कि इसका जो ऑयल पंप है वो भी ठीक तरीके से काम नहीं करता, क्योंकि जब टी नहीं रहा तो फिर ये टाइमिंग चेन से फिसल के चलेगी और सही तरीके से वर्क नहीं करेगी, और इसके ज़रिए से ऑयल पंप भी काम नहीं करेगा और ऑयल पंप के ज़रिए से फिर इंजन ऑयल यहाँ तक नहीं पहुँचेगी। तो ये सभी चीज़ें ध्यान देना चाहिए कस्टमर को कि भाई इतना ज़्यादा अगर ख़राब हो गई है, टाइमिंग चेन इतना ज़्यादा साउंड कर रहा है, तो इनकी वजह से यही सारी चीज़ें परेशानियाँ आती है, जो हमें जल्दी में टाइमिंग चेन को रिप्लेस कर देना चाहिए। इंजन ऑयल या फिर ये जैसे इंजन का काम है तो ये बाद में भी करा सकते हैं अगर इतना ज़्यादा दिक्कत है तो, लेकिन ये सारी चीज़ें आप पहले भी करा सकते हैं। तो मैं इसका फाइनली इसका ये जो ऑयल पंप सुपर किट है ये चेंज करूँगा, ये सारी चीज़ें मैं चेंज करूँगा जिस तरीके से पहले वीडियो में मैंने बताया था, उसी तरीके से हमें सभी चीज़ें इसका चेंज करना होगा। कि इसका जो कनेक्टिंग है, कनेक्टिंग में प्रॉब्लम है दोस्तों। प्रॉब्लम ये है कि थोड़ी साइड प्ले है, ये साइड प्ले है, और साइड प्ले रहने से ज़्यादा दिक्कत नहीं होता है, लेकिन ये ऊपर नीचे प्ले नहीं होना चाहिए। इसमें क्या है कि ऊपर नीचे भी प्ले हो रहा है थोड़ी बहुत। ऊपर नीचे प्ले आप किस तरीके से चेक करेंगे, आप चाहे तो ऐसे भी चेक कर सकते हैं, लेकिन ऐसे ये पता नहीं चलता है। अगर थोड़ी बहुत धीरे धीरे अगर इसको ऊपर नीचे करेंगे तो आपको पता चल जाएगी, वरना इसके कनेक्टिंग को चेक करने का तरीका अलग है। इस कनेक्टिंग चेक करने के विषय में अगर वीडियो देखना चाहते हैं तो वीडियो देख लीजिए, मैंने पहले ही इसका वीडियो अपलोड कर दिया है, आप उसे देख सकते हैं। तो मैंने इसमें सिलेंडर ब्लॉक नया लगा दिया, और टाइमिंग चेन में जो मैंने लगाया तो यहाँ पे मैं आपको सिर्फ ये दिखाना चाह रहा हूँ कि टाइमिंग चेन का जो ये टेंशनर होता है, ये जो पत्ती होता है, ये देखिए कि कितना नीचे आया हुआ है। जबकि टाइमिंग चेन जब ख़त्म हो जाती है, ये ज़्यादा लूज हो जाता है, तो ये पत्ती ऊपर की ओर आ जाती है। जैसा कि यहाँ देख सकते हैं ये कटा हुआ है, ये ज़्यादा ऊपर आने की वजह से ये कटा हुआ है, ये बॉडी से टच होता है इसीलिए ये कटा हुआ है। तो ये पहले टाइमिंग चेन बहुत ज़्यादा लूज़ थी और अब ये इतना ज़्यादा टाइट हो चुकी है। तो दोस्तों इस तरीके से मैंने पूरी गाड़ी को कंप्लीट कर दिया, और वही भी बाइक स्टार्ट भी है, अभी मोटरसाइकिल स्टार्ट है, और आपको अब सुनना है कि इंजन में क्या साउंड है वो आप हमें बताएं। चलो मैं आपको बताऊँगा, ऐसा कोई बात नहीं है, मैं आपको ज़रूर बताऊँगा कि इंजन में अभी क्या साउंड कर रहा है, ठीक है। क्योंकि मैंने टाइमिंग चेन का पूरा सामान लगा दिया, इसमें सिलेंडर ब्लॉक नया लगा दिया, वाल का भी काम कर दिया, इधर ये सारे काम कर दिया, लेकिन अब भी इसमें साउंड है। तो आपको सुनना है कि वो क्या साउंड कर रहा है। हालांकि कई बार कस्टमर कहते हैं, ग्राहक आप यानी कि हमारे सब्सक्राइबर भाई कहते हैं कि सर क्रैंक साउंड है, पिस्टन साउंड है, ये वो फलाना ठिकाना। तो असल में मैं बार बार कहता हूँ कि मोबाइल पे जो साउंड है वो बराबर साउंड पता नहीं चलती है। जो मैं सुन रहा हूँ रियल में सामने सुन रहा हूँ वो असल में साउंड होती है दोस्तों, और मोबाइल में सही तरीके से आप नहीं बता पाएंगे। फिर भी मैं चलो आपको सुनाता हूँ, देखते हैं आप हमें कमेंट में क्या लिखते हैं, ठीक है। आप हमें सुनकर जवाब दें और मैं भी आपको जवाब दूंगा इसमें क्या साउंड कर रही है, लेकिन मैं पहले ही आपको बता देता हूँ। चलो इसका आवाज़ पहले सुन लीजिए। दोस्तों आप सुन चुके होंगे कि इसमें क्या साउंड आ रही है। इसमें जो साउंड आ रही है सिर्फ क्रैंक की साउंड आ रही है, क्योंकि मैंने पहले भी बताया था कि क्रैंक को किस तरीके से चेक किया जाता है। इसका क्रैंक थोड़ी बहुत प्ले है, बस थोड़ी बहुत क्रैंक की साउंड है, बाकी ना पिस्टन की साउंड है, ना टाइमिंग चेन की है, ना टैपिट की है। ये सारी चीज़ें इसकी जो साउंड है बिल्कुल ये सारी चीज़ें आवाज़ नहीं है इसके अंदर। सिर्फ पिस्टन के अंदर इसके अंदर जो कनेक्टिंग होता है वो ज़रा सी प्ले होने की वजह से खट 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 जैसा आवाज़ कर रहा है। ना कि पिस्टन का आवाज़ है, ना टैपिट का आवाज़ है, ना टाइमिंग चेन का आवाज़ है। बस जो आवाज़ है मैंने आपको रियल में बता दिया। अब कमेंट में ये लिखेंगे यार ये वो फलाना ठिकाना, तो जो लिखना लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। बाकी आप बताएं कि आपको क्या लगता है इसके बारे में। मुझे इससे कोई दुखी कोई तकलीफ़ नहीं होगी, आप हमें ज़रूर बताएं कमेंट करके। तो दोस्तों अगले वीडियो में मिलेंगे फिर से। थैंक यू, थैंक्स फॉर वॉचिंग।